ये रहमतों और बरकतों के नज़ुल का महीना माहिर रबी अलवल है और नबी आखर जमानत जनाब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु सल्हसम की आमद की खुशियां तमाम मुसलमान पूरी दुनिया में पूरे जोशो ख़रोश से मना रहे हैं देखना ये है कि इन खुशियों को मनाते हुए कहीं ऐसा तो नहीं है कि जाने जाने में हम कहीं गुस्ताखी रसूल के मुरतकब तो नहीं हो रहे आज मैं एक बहुत ही अहम इशू हाईलाइट करने जा रही हूँ मेरे अकब में आप देख सकते हैं झंडे लगे हुए हैं इन झंडों पे रसूल अल्लाह के नारे लिखे हुए हैं इन झंडों पे अमामा शरीफ की तस्वीर बनी हुई है खाना काबा मदीना मुनवरा की तस्वीर बनी हुई है और यकीनन ये बनाने वाले ने कोई बुरी इंटेंशन तो नहीं रखी होगी यकीनन उसकी अच्छी नीयत होगी नबी पाक अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार ही उसका इरादा हो सकता है लेकिन अब देखना ये है कि यहाँ पे ये ओवरहेड ब्रिज है और इस ओवरहेड ब्रिज पर झंडो को लगाया हुआ है इस ब्रिज के ऊपर से लोग गुजर के जा रहे हैं और ये झंडा जो है पैरों के नीचे आ रहा है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाल का जो नाम मुबारक इनके ऊपर लिखा गया है वो भी लोगों के गुजरने वालों के पैरों में आ रहा है ये एक ऐसा अमल है जिसकी निशानदेही करना जरूरी है की जाने अनजाने में हम लोग कोई ऐसा गुनाह तो नहीं कर रहे है कि जिसकी वजह से हमारी दुनिया और आखिर दोनों में रखाई हो और हम कोशिश करेंगे कि इस मसले को हल किया जाए कि पूरे पाकिस्तान में जहाँ जहाँ ईद मिला नबी की तैयारियाँ जोरों शोर से जारी हैं वहां पर ये मसाइल देखने में आएंगे तो बराए मेहरबानी कोशिश कीजिए कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार इंतहा अकीदत एहतराम से कीजिए ऐसे ना कीजिए कि आपने झंडे जो है वो यू ऐसी जगहों पर लगा दिए जहाँ लोग गुजर रहे हैं उनके पैरों तले आ रहे हैं ये झंडे और बेहरमती हो रही है जाने जाने में आप गुस्ताखी रसूल के मुरतकब हो रहे हैं सो so चलिए हम चलते हैं और आपको दिखाते हैं कि यहाँ पे क्या सिचुएशन है जिन लोगों ने यहाँ झंडे लगाए हैं वो क्यों लगाए आखिर उनकी इंटेंशन क्या है क्या आपने नोट किया कि ये जो झंडे आप लोगों ने इस ब्रिज के साथ बांधे हैं तो जो लोग ऊपर से गुजर रहे हैं उनके पैरों में ये आ रहा है इस पर मदीना मुनवरा भी बना है खाना काबा भी बना है अल्लाह रसूल मोहम्मद जो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोर मुबारक है उसका नक्श भी बनाए तो आपको नहीं लगता कि ये बेहरमती हो रही है अगर आप ये कहती हैं कि इनके ऊपर पाँव आ रहा है ठीक है आप अगर मस्जिद में जाती हैं जब ऊपर नमाज पढ़ रहे होते हैं तो नीचे कुरान भी पढ़े होते हैं ऊपर वाली मंजिल पर पढ़ रहे होते हैं तो वो भी तो नीचे आ जाते हैं ठीक है लेकिन ये साइड पे है। आप मुझे ये बताए कहाँ से इसके ऊपर पाँव आ रहा है ये पाँव में आ रहा है वो देखे अब वो बंदे तो ऊपर खड़े हैं लेकिन उनके कदमों में मदीना मुनवरा अल्लाह रसूल और मोहर रसूल बनी हुई है तो ये बताए की क्या आपको नहीं लग रहा की ये गलत हो रहा है मेरा मेरा तक ख्याल है ना तो ये साइड पे यहाँ पे सिर्फ मैंने नहीं लगाया हुआ आप कहीं भी चल जाए लगा हुआ है इसी तरह लगा हुआ है मैंने सिर्फ ये नहीं है कि हम लोगों ने अकेले यहाँ पे ये लगाया हुआ है हम या रसूल का नारा लगाते हैं हम लोग एक मिनट में किसी को मुसलमान या काफ़र कर देते हैं तो जाने अनजाने में आपको नहीं लगता हमसे ये बहुत बड़ी भूल हो रही है जिससे समझ आ जाने के बाद रोक लेना चाहिए उतार देना चाहिए जिसकी चीज़ है अगर वो आता है मैं उसे बोलता हूँ वो उतार देता है तो बस ठीक है मुकदस नामों की तो हो रही है ये, ये पाऊँ के बराबर मुकदस नाम आते हैं तो ये गलत कर रहे हैं नहीं होना चाहिए ऐसा निशान के हिसाब से वो झंडा लगा लेते हैं बंदे तो एहतराम के लिहाज से एहतराम जो बात आप कर रही हैं वो बिल्कुल ठीक है कि इतराम इसका ज़रूरी है देखिये झंडा हम चौदह अगस्त को लगाते हैं पंद्रह अगस्त को जमीन पे फेंक देते हैं आप बताए इसका इसका जो है ना ये जो बात आप कर रही है ये बिल्कुल बात है आपका ये स्टॉल है और आपने ये झंडे यूँ लगाए हुए हैं आपको नहीं लगता की जाने अन जाने में हमसे भी गुस्ताखी हो रही है सही बात है उल्टा हो रहा है मुझे अब एहसास हो गया मैं उतार देता हूँ मेरा अरादा ये नहीं था बहुत अच्छी बात है एहसास का हो जाना बहुत बड़ी बात है मैंने ये झंडे उतार दिए हैं अभी मुझे एहसास हो गया है मैं अपने दूसरे भाइयों को भी कहूँगा कि ऐसे झंडे नहीं लगाना असलम सबसे पहले मैं आपको भी अप्रीशियट करता हूँ और आपके लिए दुआ करता हूँ अल्लाह ताली आपको जजाय खैरत फरमाए तो मैं सामने हाफिस है दो तीन दिन से देख रहा था और शिदत से इस चीज़ को महसूस कर रहा था बल्कि एक दिन पहले मैंने भाई को रिक्वेस्ट भी की थी मैंने कहा देखो ये हमारे कितने मुकदस मकाम की तस्वीर हैं मुतबरक कलमात लिखे हुए हैं इन पर और हम लोग ऊपर से गुजर रहे हैं तो ये बहुत बेहरमती होती है हमारा दिन जो है वो बहुत महजब दिन है इसमें अमल की ज़रूरत है और दिल में देखें हम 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 जितनी आशिक होने का दावा करेंगे नबी पाक सल्लम से वो हमारी ईमान की चमक होगी और वही असल ईमान होगा जितनी ज़्यादा हम नबी पाक सल्लम की जात से मोहब्बत करेंगे सहबा कराम की जात से मोहब्बत करेंगे वो उतना ही हमारे ईमान की फजीलत होगी तो यही झंडियाँ हम देखते हैं कि बाद में कूड़ा क्रिकेट में अल्लाह माफ़ करे नजर आती हैं तो मैं मीडिया की वसात से पूरे पाकिस्तान में तमाम आलम इस्लाम में और मुसलमानों को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि खुदा रहा ऐसे काम ना करें जिनसे उल्टा हम गुनाह के मुरतकब हों हम नबी पास से मोहब्बतों के दावे तो कर रही हैं लेकिन हकीकता प्रैक्टिकली अगर हम देखें तो आ, हम वो हकीकी मोहब्बतों का इजहार कर नहीं रहे बजाय झंडे लहराने के हमें चाहिए कि हम लोग नबी अलैहि वसल्लम के उस हसना को अपनाएं उनकी सीरत को देखें उनके तरीक़ाक जो ज़िंदगी उन्होंने जिस तरह से गुजारी पुराना सुनत के मुताबिक हम भी अपनी ज़िंदगी को गुजारें नबी पाकसम के साथ सच्ची मोहब्बत के सद के अल्लाह आपके कारोबार में आपको बरकत दे आपको एहसास हो गया ये बहुत बड़ी बात है और जो आपने मैसेज दिया ज़रूर नबी पाखल से मोहब्बतों का इजहार करें पर यह ज़रूर माइंड में रखिएगा कि जाने जाने में कहीं आपसे कोई गुस्ताखी तो नहीं हो रही कोई तोहिन तो नहीं हो रही इसी पैगाम के साथ अपनी मेजबान सलमा अजीज को इजाजत दीजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अल्लाह हाफिज।